बिना साउंड इफेक्ट्स के लगता है कि वीडियो में बिल्कुल भी दम ही नहीं है। तो मैं सबसे पहले आपको उन साउंड इफेक्ट का डेमो दिखाऊंगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। तो गाइस, मेरा नाम है मनीष चोपड़ा। तो आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कैसे साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके आसानी से बिना कॉपीराइट के फ्री में यूज कर सकते हैं। कौन है भाई? जो भी है सामने है, जो अदरवाइज मेरे पास और भी तरीके सामने लाने के। हमारे साथ भी बिल्कुल ऐसा ही होने वाला है, याद रखना। या फिर मैं उसको पीछे वाले भूतिया कमरे के अंदर छोड़ दूंगा, उसके बाद जो उसके साथ होगा उसका जिम्मेदार तो खुद होगा। आइए एक और डेमो देख लेते हैं। सबसे पहले आपको अपना मोबाइल उठाना है, उसके अंदर क्रोम को ओपन कर लेना है। क्रोम को ओपन करने के बाद उसको डेस्कटॉप मोड एनेबल कर लेना है। एनेबल करने के बाद उस पर सिर्फ हमें डायरेक्ट टाइप करना है YouTube ऑडियो लाइब्रेरी। यस, YouTube ऑडियो लाइब्रेरी, उस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। इसके बाद आपको साउंड इफेक्ट पे क्लिक करना है। आप यहाँ से फिल्टर कर सकते हैं कि आपको किस टाइप के साउंड इफेक्ट चाहिए हैं, या फिर आपको दिखाई दे रहे होंगे, आप स्क्रॉल करके डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियोस के अंदर आसानी से फ्री में बिना कॉपीराइट के यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस, आज की हमारी वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है। अगर आपको फैक्ट वीडियो के लिए, मोटिवेशन चैनल के लिए या फिर टेक चैनल के लिए बैकग्राउंड म्यूजिक भी चाहिए, वो वीडियो हमने पहले अपलोड कर रखी है। आप चैनल पर जाके उनको देख सकते हैं और म्यूजिक डाउनलोड करके आसानी से यूज़ कर सकते हैं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।